सत श्री अकाल जी। नमस्कार। मैं हेयरवेल से अविनाश। हेयरवेल लेकर आया है फ्री हेयरिंग कैंप, खासकर गांव और पिछड़े इलाकों के लिए। यहां आपको मिलेगा पूरा ईयर हेयरिंग रिलेटेड टेस्ट, वो भी बिल्कुल मुफ्त में। हम आपका हेयरिंग टेस्ट करेंगे बिना किसी चार्ज के। अगर हेयरिंग एड की ज़रूरत हुई तो हम आपको इंटरनेशनल ब्रांड्स के हेयरिंग एड पर बड़े डिस्काउंट भी देंगे। आपको मिलेंगे इंटरनेशनल ब्रांड्स लाइक सिग्निया, फोनेक, पाइडेक्स, रिसॉन, ऑर्टिकन और यूनिट्रॉन। आप भी अपने आसपास हमारा कैंप ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं और जहां कैंप लगा है वहां आकर फ्री में हेयरिंग टेस्ट करवा सकते हैं। हेयरवेल ने हाल ही में खोजेवाल में एक कैंप ऑर्गेनाइज किया था जहां की ज़रूरतमंद लोगों की मदद की गई थी। हेयरवेल आपकी सुनवाई के साथ हर गांव तक।